إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها ولا كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم واقیموا الصلاۃ واتوا الزکات ورکعوا مع الراکعین صدق اللہ مولانا العظیم. محترم بزرگوں, بھائیوں اور دوستوں اور میری پردہ نشین ماں اور بہنوں, تمام قسم کی تعریفات ستائشات اس ذات وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار ہے جس نے اس ساری کائنات کو پیدا فرمایا ہے. بے شمار درود و سلام ہو نبی مکرم شفیع معظم حاضی برحق رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پر. عزیزان گرامی, سب سے اچھی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے اور سب سے بہترین طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. سب سے بہترین کلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے. عزیز ساتھیو, یہ دنیا اس لیے نہیں بنائی گئی کہ ہم اس کو منمانی گزارے, اپنی من پسند زندگی کے طور پر ہم اس کو بسر کریں, اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے, اپنی من پسند کی زندگی کو تکمیل کو پہنچانے کے لیے ہم اپنے دن و رات کو گزارے, بلکہ اللہ رب العالمین نے اس زندگی کو, اس نعمت کو, اس لائف کو, اس حیات کو اس لیے پیدا کیا کہ انسان اس کا بندہ بن کر اس دنیا کے اندر زندگی گزارے. اور قرآن پاک میں رب ذوالجلال والاکرام نے اس بات کا واضح حکم دیا کہ تمہاری زندگی کو بخشنے کا, تمہاری حیات کو عطا کرنے کا, تمہاری اس لائف کو دینے کا مقصد یہ ہے. اللہ فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے جن اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ ہماری عبادت کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے اس دنیا کو پیدا فرمایا ہے, اس انسانوں کو پیدا فرمایا ہے, ان کی غرض و غایت بتلائی ہے, ان کو پیدا کرنے کا مقصد بھی بیان کیا ہے. میرے بھائیو, اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہے جو ساری کائنات کا خالق و مالک و رازق ہے, ساری کائنات کو پیدا کرنے والا ہے, ساری کائنات کو فنا کرنے والا ہے, ساری کائنات کی ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. چنانچہ رب العالمین نے ہم سب کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ ہم اس کی عبادت کریں, اور وہ عبادت کس طرح کی جائے, کیسے انداز میں کی جائے, کب کب کی جائے اور کس ڈھنگ و زاویے سے کی جائے, اس میں کیا پڑھا جائے, اس میں کن الفاظ کو بیان کیا جائے, یہ تمام چیزوں کو اللہ رب العالمین نے اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم تک پہنچایا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, جو کوئی عمل کرے گا اور اس کو ہمارے طریقے کے مطابق نہیں ہوگا تو اس کو رد کر دیا جائے گا. چنانچہ یہ بات بھی طے ہو چکی کہ جو عبادت کے اعمال ہم نے کرنے ہیں اس کا طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہونا چاہیے, اور تبھی جا کر وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوگا. میرے بھائیو, آپ جانتے ہیں کہ اسلام میں نماز کی کیا اہمیت ہے, اسلام میں نماز پڑھنے کا کیا مقام و مرتبہ ہے, کس قدر تاکید کی گئی ہے, کس قدر وحی سنائی گئی ہے, اور اس کو نماز پنج وقت کو ادا کرنے والوں کے لیے رب ذوالجلال والاکرام نے کیا کیا خوشخبریاں سنائی ہیں. چنانچہ آج کے اس مختصر سے وقت میں آپ حضرات کے سامنے اللہ رب العالمین کے وہ احکامات جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا, واقیموا الصلاۃ, لوگوں نماز کو قائم کرو. نماز کو قائم کرنا
इस्लाम में सबसे अजीम काम है, सबसे अव्वल काम है, इसलिए कि नमाज इंसान को इंसान बनाती है, नमाज अजहार बंदगी है, नमाज इंसान के दर्जात को बुलंद करती है, नमाज इंसान की इस्लाह करती है, नमाज मोमिनों की मेराज है, नमाज इंसान के ख्यालात को साफ पाक शफाफ करती है, नमाज इंसान के दिलों में मौजूद जंग को धो देती है, नमाज इंसान को उसकी हकीकत से आशना करती है, नमाज इंसान को बंदगी का दर्ज देती है, नमाज इंसान को बंदगी का एहसास दिलाती है, नमाज इंसानों के दरमियान मोहब्बत और उव्वत और भाईचारगी का जरिया, एक दूसरे के लिए हमदर्दी का जज्बा पैदा करती है और इंसान को इंसान बनाती है। जब इंसान अल्लाह की बागाह में झुक जाता है, रुकू और सुजूद करता है, तो उसको इस बात का एहसास होता है कि उसका खालिक मालिक और राज़िक उसको देख रहा है, और कोई है जिसने हुक्म दिया है, जिसके पास हमें जाना है और ये सारी कायनात को चला रहा है। मेरे भाइयों, आज हम मौजूदा दौर में देख रहे हैं कि नमाजों के साथ इंसानों की गफलत क्या हो गई है, किस दर्जा हम नमाजों को नज़रअंदाज कर रहे हैं। मौजूदा दौर में हम देख रहे हैं जो हाल जुमा का होता है, ईदैन का होता है, हमें लगता है कि क्या मुसलमान बाकी अय्याम में कहाँ हैं। अगर हम सारे मुसलमान जिस तरह जुमा को या ईदैन को जमा होते हैं, इस तरह दिन में 5 दफा जमा हो जाएं, तो फिर दुनिया की कोई ताकत हमें शिकस्त नहीं दे सकती है, इसलिए कि ये तुम्हारी वहदत का, तुम्हारी इत्तेहाद का, तुम्हारी कसरत का, तुम्हारे वजूद का, तुम्हारे इजहार बंदगी का, तुम्हारे इजहार तक्वा का, तुम्हारे अल्लाह से ताल्लुक का ऐलान करती है। उसके जो भी असरात हों ये हम समझ नहीं सकते, लेकिन अल्लाह ने मुसलमानों के इस अजीम इत्तेहाद के जरिए से क्या पैगाम दिया और इंसानों को किस बात की तरबियत कर रहा है कि नमाज अगर तुम जमात से पढ़ोगे अल्लाह की बारगाह में तभी कबूल होगी। फर्ज नमाजों के बारे में इस कदर सख्ती है कि वो नमाज हर हाल में मस्जिद ही में अदा करना है। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में हुक्म दिया वाकिमुस सलात, लोगों नमाज को कायम करो, इसलिए कि रोज़े क़यामत इबादत में सबसे पहले जिस चीज का हिसाब लिया जाएगा वो तुम्हारी नमाज होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिसकी नमाज दुरुस्त हो गई उसके बाकी आमाल भी दुरुस्त हो जाएंगे, इसलिए कि ये नमाज वो इबादत है कि इंसान के सभी गुनाहों को ये वैसे ही धो देती है। आदमी एक नमाज से दूसरी नमाज तक जो लफ्जिशें करता है, जो सगीरा गुनाह अंजाम देता है, जाने अनजाने में जो उससे सरदर्द हो जाते हैं, एक नमाज से दूसरी नमाज के दरमियान वो धो दिए जाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम आग में जलते हो, तुम अपने आप को आग में जलाते हो, जल रहे होते हो, नमाज का वक्त आता है, तुम वजू बनाते हो, जो जो वादा तुम वजू में धुलते हो धोते हो वो सारे के सारे तुम्हारे गुनाहों को भुला देते हो, अल्लाह की बारगाह में सजदा करते हो, रुकू और सुजूद और क़याम करते हो, सारे के सारे तुम्हारे गुनाह जो सगीरा गुनाह है अल्लाह तबारक व तआला उससे तुम्हें पाक कर देता है। और अल्लाह के रसूल ने इस बात की भी तंबीह फरमाई कि इंसान को जिसके सगीरा गुनाह माफ हो रहे हैं इन नमाजों के जरिए से, कबायर से उसको अपने आप को इज्तनाब करना पड़ेगा, कबीरा गुनाहों से अपने आप को बचाना होगा। मेरे भाइयों, जब एक बंदा अपने घर से वजू करके निकलता है तो हर कदम पर उसका एक एक गुनाह मिटा दिया जाता है और एक एक दर्जा बुलंद कर दिया जाता है। आज नमाजों से गफलत बरतने वाले इस अजीम दर्जात से महरूम है। मेरे भाइयों, ये जिंदगी मुख्तसर सी जिंदगी है, एक एक दिन जिंदगी का कम हो रहा है और हम मौत से करीब होते जा रहे हैं, अपने हिसाब और किताब से करीब होते जा रहे हैं, अपने आमाल को अल्लाह की पेशी में पेश करने के करीब पहुंच रहे हैं। इस बात को समझो कि अल्लाह ने इस दुनिया को बनाया ही है, इंसानों को बनाया ही है, इसलिए बनाया है कि वो उसकी इबादत है, बाकी तमाम चीजों का अल्लाह रब्बुल आलमीन खुद जिम्मेदार है। तुम अगर ये समझते हो कि रिस्क तुम्हें तुम्हारी मेहनतों से मिल रहा है तो ये तुम्हारी खाम ख्याली है,
रिश्तो तुम्हारे पैदा होने के 50,000 साल पहले ही लिख दिया जा चुका है। दुनिया के बनने से 50,000 साल पहले अल्लाह ने कलम को बनाया और क़यामत तक आने वाली तमाम चीजों को लिखने का हुक्म दिया। वो लिखी जा चुकी है, तुम्हारी तकदीरें मुतय्यन है, लेकिन तुम्हें जिस बात का हुक्म दिया गया है वाक़िमुस्सलात, तुम दुनिया के अंदर नमाज को कायम करो, वातुज़्ज़कात, वरकऊ मअर्राकीन। अल्लाह ने कुरान पाक में जहां जहां नमाज का जिक्र किया है वहां ज़कात अदा करने की भी तरकीब दी है। और यहां इस आयत मुबारका में अल्लाह कह रहा है वरकऊ मअर्राकीन, तुम रुकू करो उन लोगों के साथ जो रुकू कर रहे हैं। ये इज्तिमाइयत का दर्स है, ये इत्तेहाद का ऐलान है। मुसलमानों, ज़कात का नमाज के साथ जिक्र इस बात की अलामत है कि मालदार जब गरीब की तकलीफों में उसके साथ शामिल होते हैं, अपनी ज़कात से उनकी मदद करते हैं, तो उनमें एक भाईचारगी और मोहब्बत का जज्बा पैदा होता है। अगर कहें ये इस्लाम के अरकान में से है, जिसका छोड़ने वाला काफिर है, अगर कोई शख्स ये कहे कि मैं नमाज पढ़ता हूँ ज़कात नहीं देता, तो उलमाए कराम का ये मुत्तफ़िका फैसला है कि वो शख्स काफिर है, इस्लाम से खारिज हो जाता है। इस्लाम मुकम्मल होता है 5 चीजों के साथ। इस्लाम की 5 अरकान है। इस्लाम के अंदर कोई एक शख्स भी किसी एक रुक को छोड़ता है, उसका इनकार करता है, तो वो काफिर हो जाता है। इरशाद फरमाया गया मन अनकरा रुकनन मिन अराकिन इस्लाम फहुव काफिर, जो एक रुकन इस्लाम को भी छोड़ता है वो काफिर हो जाता है। इसलिए ये इमारत इन 5 चीजों पर खड़ी है। अल्लाह की तौहीद, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार, नमाज, ज़कात, रोज़ा और हज मिलाकर इस्लाम की इमारत खड़ा होती है। और मेरे भाइयों, आज मौजूदा माशरे के अंदर हम नमाज को एक ऐसी इबादत समझते हैं कि वक्त मिला तो पढ़ लिए, नहीं तो कुछ भी नहीं, लोग दो दो को जमा करके पढ़ते हैं। जबकि ये नमाजें तुम्हारे आमाल की निगरानी करती हैं, तुम्हारे आमाल को सुधारती हैं, तुम्हारी जिंदगियों में खैर और बरकत को लाती हैं, तुम्हारे एहसास को, तुम्हारे जज्बात को, इंसानी कैफियत को बंदगी से मुनव्वर करती हैं, अल्लाह और बंदे के रिश्ते को मजबूत करती हैं, बुराइयों से बचाती हैं। तरहा अनिल फाजाई और मुनकर का कुरान हमें दर्स देता है कि नमाज इंसान को इन्नस्सलाता, बेशक नमाज इंसान को बुराइयों से, बेहयाइयों से रोकती है। एक आदमी नमाजी भी हो, बदकार भी हो, यह हो ही नहीं सकता है। इसलिए इस पर अल्लाह गारंटी दे रहा है कि अल्लाह नमाज के जरिए से इंसान को बुराइयों से बचाने का ऐलान करता है। मेरे भाइयों, आदमी इस बात का तजुर्बा करके देखे कि वो एक नमाज को वक्त पर अदा कर ले, दूसरी नमाज पर उसके काम किस तरह आसान हो जाए। ये अल्लाह का वादा है कि इंसान जब अल्लाह की इताअत में, अल्लाह की फरमाबरदारी में, उसके हुक्म के मुताबिक वक्त पर अपनी नमाज को अदा कर देता है, तो दूसरे नमाज तक तमाम कामों का अल्लाह उसका जिम्मेदार हो जाता है। फिर ज़िम्मतुल्लाह व अल्लाह के ज़िम्मे हो जाता है। फरिश्ते उसके काम को आसान कर देते हैं। आप नमाज को छोड़कर, फराइज को छोड़कर ऐसे कामों में पड़े रहते हैं और उसको जरिया समझते हैं, तो बास के नज़दीक तो ये शिर्क है कि अल्लाह की इताअत का हुक्म आया है और इंसान अल्लाह के हुक्म को छोड़कर कहीं और लगा हुआ है। दुनिया का कोई काम भी ऐसा नहीं है जो अल्लाह की इबादत से बढ़कर। इसलिए कि अल्लाह अला कुल्ली शय्इन क़दीर है, वो हर हर चीज पर कुदरत रखने वाला है, और वो हुक्म दे रहा है और उसका हुक्म आ रहा है कि अल्लाह बड़ा है, अल्लाह अकबर। और जब तुम अपने कान में सुन रहे हो हैया अलस सरा हैया अलल फरा की दाएं, आओ फरा की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ, फिर तुम उस कामयाबी को छोड़कर कौन सी कामयाबी ढूंढ रहे हो, जहां तुम्हारा खालिक और मालिक तुम्हें कामयाबी की तरफ, तुम्हें नमाज की तरफ, भलाई की तरफ, फलाह महबूद की तरफ बुला रहा है, और तुम दूसरी तरफ जाकर कहां से भलाई हासिल कर सकते हो। मेरे भाइयों, नमाज इस कदर अहम चीज है, अहम इबादत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त तक भी सिर्फ इस बात का ऐलान किया कि लोगों अपनी नमाज की हिफाजत करो और अपने गुलामों के हुकूक को अदा करो। ये
उस वक्त के अल्फाज नहीं है कि आप जब सेहतमंद तंदुरुस्त तवाना थे, ये मर्ज़े मरगुल मौत के थे, उस वक्त के थे जब आप इस दुनिया से रुखसत हो रहे थे, जब आप इंतकाल फरमा रहे थे, जब आप उस मर्ज में मुब्तला थे जो इस दुनिया से आपके जाने का वक्त था, आप इस बात की वसीयत कर रहे थे कि लोगों अपने नमाजों की हिसाब किताब करो, इसलिए कि ये नमाजें सबसे पहले अल्लाह की बारगाह में हिसाब किताब दी है। अल्लाह तबारक व तआला सबसे पहले इन नमाजों का हिसाब किताब लेगा। मेरे भाइयों, आज हम देख रहे हैं कि मौजूदा माशरे के अंदर हमारे भाई किस कदर नमाजों से गफलत करते हैं। बाद जुमा के नमाजी, बाद ईदैन के नमाजी, बाद मन में जब आया जब पढ़ने के नमाजी, मेरे भाइयों ये गफलतें हलाकत की तरफ, बर्बादी की तरफ और तुम्हारे तनज़्ज़ुल और इनकार की तरफ ले जाने वाली हैं। ये गफलतें वो गफलतें हैं जो फिर कभी तुम्हें वापस इसके सुधार का वक्त अता करने वाली नहीं है। कब पढ़ोगे फजाए उम्री के नाम पर लोगों ने बहुत सारी चीजें पैदा की है, लेकिन मेरे भाइयों अल्लाह के रसूल ने अल्लाह का क्या हुक्म सुनाया कि तुम वक्त पर नमाज पढ़ा करो। कुरान तुम्हें किस बात का हुक्म देता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि अल्लाह के रसूल अल्लाह के नजदीक सबसे महबूब अमल कौन सा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अस्सलात वला वक्तिहा, कि वह नमाज जो वक्त पर अदा की जाए। फिर कौन सा अमल, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बिरुल वालिदैन, और फिर कौन सा अमल सहाबा ने पूछा तो आपने फरमाया जिहाद फी सबीलिल्लाह, के लोगों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का वाज़े ऐलान कर दिया कि सबसे पहले जो चीज अल्लाह का महबूब है, अल्लाह को पसंद है, जिसका सबसे पहले हिसाब किताब लेगा वो नमाज है। जबकि कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने जहाँ जहाँ अपनी तौहीद का जिक्र किया है वहाँ वालिदैन के साथ एहसान करने की, उनके साथ उसने मामलात करने की, उनके साथ नेकी से पेश आने की तरगीब देता है, ऐलान करता है, ना करने वालों को वही सुनाता है। वालिदैन के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने उससे ऊपर जो दर्जा रखा है वो नमाज का दर्जा। मेरे भाइयों, जबकि वालिदैन का नाफरमान जहन्नुम में जाएगा, जहां उनकी सबीलिल्लाह से भागने वाला जहन्नुम में जाएगा, लेकिन आप अंदाजा लगा सकते हैं नमाज से भागने वाला कहां जाएगा। नमाज जिसकी दुरुस्त नहीं, नमाज जिसकी वक्त पर नहीं, जो नमाज से मुकम्मल तौर पर गाफिल है, आप उसका अंदाजा लगा सकते हैं कि उसका ठिकाना कौन सा होगा। मेरे भाइयों, ये वक्त हमें अपनी इस्लाह का है, अपने शऊर को बेदार करने का है, अपने भाइयों को बतलाना है कि आज दुनिया में इंसान जलील और खार मुसलमान क्यों हो रहा है, और खून उला के मुसलमानों ने फतह और नुसरत के झंडे क्यों गाड़े थे, कैसे गाड़े थे, कौन सी चीज थी जो उनको मदद कर रही थी। आज हम देख रहे हैं कि कारोबारों में हम पीछे, तालीम में पीछे, मईशत में पीछे, सियासत में पीछे, क़ियादत में पीछे, वह कौन सा अमल है जो हमें पीछे कर रहा है, वह कौन सी गफलत है। आज वो गफलत यह है कि हमारा और अल्लाह का ताल्लुक टूट चुका है। वो नमाजें जो हमें अल्लाह के ताल्लुक को जोड़ती थी, अल्लाह की नुसरत मदद और फतह को हमारे साथ शामिल करती थी, हमने उसको छोड़ दिया और अल्लाह ने हमें जलील खार कर दिया। मेरे भाइयों, इंसान जब वक्त पर नमाज अदा कर देता है तो दूसरी नमाज पर उसके कामों की गारंटी तुम्हें कुरान और सुन्नत दे रहे हैं, अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म दे रहा है कि जब बंदा वक्त पर नमाज अदा कर लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला दूसरी नमाज तक उसके लिए खैर और बरकत के दरवाजे खोलते हैं। तुम नमाज को छोड़कर, अल्लाह की इबादत को छोड़कर, वो अजीम मदद करने वाले को छोड़कर किस किस के दर पर जाकर अपने आप को जलील और रुसवा कर रहे हो, और कैसे कैसे लोग मौजूदा दौर में जुर्में कर रहे हैं। कोई दिल की नमाज का ऐलान कर रहा है, कोई नमाज के माने और मफहूम को बिगाड़ कर हर अच्छे काम को नमाज कह रहा है। मेरे भाइयों, अगर यही मफहूम होता तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात रात भर नफिल नमाजों में अपने आप को क्यों खड़ाते, क्यों अपने पैर को सुचाने तक नमाज अदा करते। मेरे भाइयों, अगर ऐसी बात होती तो हमें अल्लाह के रसूल बतला देते, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ
अपने नफ्स की परस्तिश है, आराम का मामला है, ये गफलत है, शैतानी वसवसे हैं। नमाज का कोई बदल और इबादत नहीं हो सकती। नमाज को मैं पढ़ना है तो रुकू करना होगा, सजदा करना होगा, उसी तरह क्याम करना होगा जिस तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सल्लू कमा रायतुमुनी उसल्ली, तुम नमाज पढ़ो उस तरह पढ़ो जिस तरह मैंने पढ़ी है। आपने क्याम किया, रुकू किया, सजदा किया, फिर ये कहाँ से दिल की नमाज आ गई, कहाँ से हर अच्छे काम को सलात की तकरीर लोगों ने ये कर दी कि हर अच्छा काम सलात है, लोगों को खैर की बात करना सलात है, ये कहाँ की तशरीहात है। सिवाय शैतान के वसवसों के, सिवाय लगत की चक्कर के, सिवाय अपने आप को नमाज से चोरी करने के और कोई बात नहीं है। मेरे भाइयों, जब नमाज का तरीका मौजूद है, नमाज किस तरह पढ़ी जाती है मौजूद है, नमाज को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्रील अलैहि सलाम ने आकर सिखलाया कि अल्लाह को यह पसंद है कि बंदा इस तरह क़याम करे, इस तरह रुकू करे, इस तरह सजदा करे। मेरे भाइयों, ये नमाज भी अल्लाह ने खुद सिखलाई है अपने फरिश्तों के जरिए से। अल्लाह ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़कर बतलाया कि अल्लाह को ये पसंद है कि आदमी इस तरह रुकू करे, इस तरह सजदा करे। मेरे भाइयों, जब दलायल मौजूद हैं, जब तमाम किस्म की मामलात, अंदाजे, तमाम किस्म के तरीके, जाविये, सब कुछ बता दिए गए हैं, फिर यह जरूरत है किस बात की अलामत है, ये सिवाय शैतानी अमाल के और कुछ नहीं हो सकते। लोगों को दीन से दूर करने का एक जरिया है कि कोई दिल की नमाज, कोई हर अच्छे काम को नमाज और कोई कुछ कहकर तशरीहात करके मॉडर्निज्म के नाम पर जुरतें कर रहा है और खुद भी जहन्नुम में जा रहा है और बेशुमार लोगों को जो उसकी बातों से मुतासिर हो रहे हैं सबको लेकर वहां दाखिल होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादा ऐलान कर दिया कि नमाज इंसान को जन्नत में ले जाएगी और जो बेनमाजी है वो जहन्नुम में जाएगा। मेरे भाइयों, नमाज जब इस कदर वादे अंदाज में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, वो आमिरू वामिरू इल्ला लियाबुदुल्लाह मुखलिसिन लहुद्दीन हुनफा व युकीमून अस्सलाह जब कभी कहीं अपने गवर्नरों को भेजते तो उनको इस बात का हुक्म देते कि उस इलाके में पहले नमाज का इंतजाम करो, नमाज को कायम करो। इस्लामी हुकूमत की सबसे पहली हुक्म, सबसे पहला काम यह होता था कि उस इलाके में नमाज को कायम किया जाता था। मेरे भाइयों, नमाज मुसलमान होने की दलील है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त वही फरमाई, मन तरक सलातल मुतअम्मिदन फकत कफर, जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ा उसने कुफ्र किया। मेरे भाइयों, जब इस कदर शदीद अल्फाज में ऐलान किया गया, फिर वो कौन सी चीज है जो हमें इस जुर्रत को करने की तरफ ले जा रही है कि हम नमाज को बेराहगी का शिकार होकर नमाज को छोड़ रहे हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह ने मजीद इरशाद फरमाया, हाफिज़ू अलस्सलावात, तुम अपने नमाजों की हिफाजत करो, और फिर आगे फरमाया, वस्सलातिल वुस्ता वकूमू लिल्लाही खानितीन, और फिर असर की नमाज की हिफाजत करो। हदीसे पाक में आता है कि फरिश्तों की ड्यूटियां होती हैं जो फजर और असर में तब्दील होते हैं। जब वो तब्दील होते हैं, अल्लाह उनसे पूछता है कि तुमने मेरे बंदा को किस हाल में छोड़ा है, तो वो जाकर अल्लाह को कहते हैं कि वो नमाज में हमने उनको छोड़ा है, हमने देखा है कि वो लोग नमाज पढ़ रहे थे। मेरे भाइयों, नमाज पढ़ना अल्लाह की बारगाह में अपना जिक्र कराना है, तुम्हें अल्लाह याद करेगा, अल्लाह के सामने तुम्हारा जिक्र होगा, और इस कदर अजीम शर्फ को, इस कदर अजीम मुकाम मर्तबे को तुम अपने हाथों से इस हकीर दुनिया में पढ़कर नुकसान का सामान कर रहे हो। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक तआला ने इस बात को वाज़ह अंदाज में इरशाद फरमाया। अल्लाह फरमाता है, वामुर अहलका बिस्सलात, के लोगो अपने अहले आयाल को नमाज की तरकीब करो। आप अंदाजा लगाइए कि नमाज किस कदर अहम है कि अल्लाह एक एक बारीकी के साथ कह रहा है। अगर हुर्फ़े आम में भी कोई हुक्म देता
तो तब भी काफी था, लेकिन यहाँ फजर की नमाज की इबादत करो, असर की नमाज की इबादत करो, अपने अहलो आयाल को नमाज की तरकीब दो। बच्चे 7 साल के हो जाए तो उनको नमाज की आदत डालो, और 10 साल के हो जाए और नमाज ना पढ़े तो उनके साथ सख्ती का मामला करो। इस खबर मजा आते अल्लाह तबारक व तआला क्यों दे रहा? ये वो अजीम इबादत है जो अल्लाह को पसंद है, और अल्लाह मोमिनों से मुसलमानों से इसको करवाना चाहता। अजीज साथियों, आगे अल्लाह ने मजीद खुशखबरी सुनाई और फरमाया उलाइका फी जन्नतिन मकरमून, कि मेरे भाइयों यही वो लोग हैं, नमाज पढ़ने वाले वो लोग हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला इज्जत और निखार के साथ जन्नत में ता करेगा। इस कदर खुशखबरियां अल्लाह ने कुरान पाक में नमाजियों के लिए दी है। अल्लाह फरमाता है फद अफलाल मोमिनून, के बेशक कामयाब होने वाले सिर्फ मोमिन हैं। क्या एक बेनमाजी मोमिन हो सकता है? अल्लाह कह रहा है फद अफलाल मोमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, के वो लोग कौन हैं जो अपनी नमाजों में खुशू और खुशू को इख्तियार करते हैं, अपनी नमाजों के अंदर खुशू और खुशू को इख्तियार करते हैं, इस तरह नमाज पढ़ते हैं कि जिनके दिल में यह ख्याल आता है कि मुझे अल्लाह दे, दुनिया से बेखबर हो जाते हैं, दुनिया से गाफिल हो जाते हैं, सब चीजों को नजरअंदाज करके अल्लाह की बारगाह में छुप जाते हैं, रुकू करते हैं, सजदा करते हैं और अल्लाह से आजिजी करते हैं, इंतकारी इख्तियार करते हैं, अल्लाह से मन्नतें मुरादें मांगते हैं, गैरों के दर से बेनियाज होकर सिर्फ वाहदहू ला शरीक की इबादत के अंदर अपने आप को मजबूत कर लेते हैं। इन्हीं के लिए अल्लाह कहता है कद अफलाहल मोमिनून, कि यही वो लोग हैं जो कामयाब होने वाले हैं जो अपनी नमाजों के अंदर खुशू हुजू इख्तियार करते हैं। अजीज साथियों, अल्लाह ने मजीद इरशाद फरमाया इन्नल्लज़ीना आमनू वआमिलुस सालिहात, कि बेशक जो लोग ईमान ले आए हैं और नेक आमाल करते हैं, सारे आमाल करते हैं और उन अमलों में अल्लाह ने आमाल को गिना है, उनके आमाल ने क्या है वकीमुस सलात, वो नमाज को कायम। मेरे भाइयों, कुरान में सबसे ज्यादा जिस बात की हिदायत दी गई, ऐलान किया गया, इंतबाह दिया गया, वो सिर्फ नमाज है। और जगह अल्लाह ने नमाज के बाद ज़कात का जिक्र किया है, इसलिए कि लोग बाद नमाज तो पढ़ते हैं लेकिन ज़कात से अपने आप को दूर किए हुए हैं, या फिर मुख्तसर सा माल खर्च करके समझते हैं कि हमने ज़कात दिया, जबकि ये दो वो चीज़ें हैं जिसको अल्लाह ने साफ साफ कुरान पाक में बयान किया है और मुख्तलिफ मुकाम पर बयान किया है। और अल्लाह खुशखबरी दे रहा है जो लोग नेक अमल करते हैं, नमाज को कायम करते हैं, ज़कात को अदा करते हैं, उनके लिए अल्लाह कह रहा है लहुम अजरुहुम मिन रब्बिहिम, कि उनके लिए बेहतरीन अजर अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है। और वला खौफुन अलैहिम वला हुम याज़नून, ना उनके लिए खौफ है ना कोई रंज और गम है। ये खुशखबरियाँ उनके लिए है जो दुनिया के अंदर नमाज को कायम करते हैं, उनके दर्जात को अल्लाह तबारक व तआला आसमान पे बुलंद करता है। और अल्लाह तबारक व तआला जब बंदा मस्जिद को आता है तो उसके लिए जन्नत में मेहमान नवाजी को तैयार करता है। मेरे भाइयों, अल्लाह के घर को आना ये अल्लाह के मेहमान नवाजी के शर्फ से अपने आप को मुशर्रफ करना है। इस कदर अजीम काम को छोड़कर हम कहाँ जा रहे हैं? कुरान कहता है इन्नमल मोमिनून, बेशक मोमिनी अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाह वजिलत कुलूबहुम, कि जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल रोशन हो जाते हैं। मेरे भाइयों, ये ईमान का थर्मामीटर है, ये ईमान को जांचने की अलामत है कि जब तुम्हें अल्लाह की बात, रसूलुल्लाह की बात, कुरान की बात, हदीस की बात, इबादत की बात, नेकियों की बात, आमाले सालेह की बात की जाती है, जब तुम्हारे दिल मुनव्वर हो जाए, रोशन हो जाए, वजिलत कुलूबहुम हो जाए, तो समझो कि तुम्हारा ईमान बाकी है, तुम्हारा ईमान रोशन है, तुम में ईमानी हरारत है। अगर तुम्हारा दिल बेजार हो रहा है, तुम अपने आप को सिर्फ रस्म अदा करने की हद तक इस्लाम से जोड़े हुए हो, तो फिर समझो कि तुम तुम्हारा मुकाम कहाँ पा रहे हो। मेरे भाइयों, अल्लाह कुरान पाक में कह रहा है वो इज़ा तुलियत अलैहिम आयातिही ज़ादतहुम ईमाना, जब उनके सामने कुरान की आयतें पढ़ी जाती हैं तो उनके ईमान में ज़्यादती होती है। मेरे भाइयों, गौर करो, यहाँ तुम्हें ये पैमाना दे दिया गया है कि जब तुम्हारे सामने कुरान की आयतें पढ़ी जा रही हैं,
तुम्हारा फहम शऊर बुलंद हो रहा है, तुम्हारे ईमान में ज्यादती हो रही है। ईमान में ज्यादती का माना यह है कि तुम इबादत का इश्तियाक पैदा कर रहे हो, नेक कामों का अपने अंदर इश्तियाक और शौक पैदा कर रहे हो, तो समझो कि तुम्हारा ईमान बुलंद हो रहा है, तुम मोमिनों के जुमरे में हो। वो इज़ा तुलियत अलैहिम आयातिही ज़ादतुहुम ईमाना वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, और उनकी सिफत यह है कि वो अल्लाह पर कामिल एतमाद और भरोसा रखते हैं। और अल्लज़ीना युक़ीमूना सलात मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फ़िक़ून, उनकी सिफत भी बयान कर दी गई है कि ये वो लोग हैं जो नमाज को कायम करते हैं, जो नमाज को कायम करते हैं, और अल्लाह ने जो अता किया है उसमें से अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। ये सिफतें इंसान अगर अपने अंदर पाता है तो वह मोमिनों के ज़ुमरे में आता है, और अगर ज़र्रा बराबर भी उसको इस बात का शऊर एहसास नहीं होता तो फिर वो खुद फैसला कर सकता है कि वो ईमान के किस दर्जे में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ईमान के तीन दर्जात हैं। जब आदमी बुराई को देखे तो हाथ से रोके, उसकी खुवत ना रखे तो कम से कम जबान से रोके, और जबान से रोकने की भी ताकत उसमें ना हो तो कम से कम उसको दिल में बुरा जाने, और दिल में भी बुरा जानने की कैफियत उससे खाली है तो फिर समझ जाओ कि ईमान के तीनों दर्जात से रोका है। आप अंदाजा लगा सकते हैं तीसरे दर्जे को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़ालिका ज़ाफ़ुल ईमान, ये ईमान का आखिरी और कमजोर तरीन दर्जा है कि आदमी बुराई को कम से कम दिल में बुरा मानता है। हम खुद इस बात का फैसला कर सकते हैं कि इस्लाम ने हमें जो तालीमात दी है वो तालीमात में सबसे अहम इबादत नमाज की इबादत है। जो नमाज को कायम करेगा वो जन्नत में जाएगा, जो नमाज से अपने आप को दूर कर लेगा उसका ठिकाना जहन्नुम है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस बात का बार बार हुक्म दिया कि तुम नमाज को कायम करो, नमाज को कायम करो। और मेरे भाइयों, सुरखुरुई कामयाबी हर काम में, चाहे तिजारत का काम हो, सियासत का काम हो, क़ियादत का काम हो, अहलो अयाल का काम हो, तालीम का काम हो, तुम नमाज को अपना लो, तुम्हारे काम खुद ब खुद आसान हो जाएंगे। तुम अल्लाह से रिश्ता जोड़ लो, खुद ब खुद तुम्हारे काम आसान हो जाएंगे, इसलिए कि तुम उस ज़ात की इबादत कर रहे हो जो अला कुल्ल शय्इन क़दीर है, जो हर हर चीज का मालिक है, जिसके कब्ज़े कुदरत में कायनात के तमाम चीजें मौजूद हैं, ज़मीन आसमान हज़र शजर दरख्त, जो जो तुम दुनिया में देख रहे हो, हर हर चीज का खालिक और मालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन है, और सिर्फ एक अल्लाह रब्बुल आलमीन है। अगर अल्लाह दो होते तो ये कायनात इस तरह ना चल सकती, एक है, इसीलिए दुनिया रोजे अव्वल से बराबर काम कर रही है, उसी तरह सुबह और शाम हो रहे हैं। सूरज निकलता है गुरूब होता है, चांद निकलता है गुरूब होता है, और निजाम एक निजाम के एक हुक्म के ताबे है। मेरे भाइयों, ये इस बात की अलामत है कि हमारा खालिक, हमारा राज़िक, हमारा अल्लाह सिर्फ एक है और दो नहीं हो सकते। और जो लोग वसीला कहते हैं, जो लोग उसके साथ किसी को शरीक करते हैं, वह मुशरिक हैं, इसलिए कि अल्लाह करे तन्हा अल्लाह है, खालिक है, मालिक है, राज़िक है, हर चीज़ की कुदरत रखने वाला है, और हर किस्म के चीज़ों से, इंसानी ज़रूरतों से पाक साफ होकर पाप है। मेरे भाइयों, खुतबे का वक्त तंग होता है, मैं अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हम सब में नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, हम सब को नमाज वक्त पर अदा करने की तौफीक अता फरमाए, हम सब को इस बात का पावन बनाए कि हम नमाज को अवलियत दें, अपने कामों में नमाज को अफजलियत दें, अपने कामों में नमाज को अहमियत अदा करें। ऐ अल्लाह, तो हम सब को सच्चा और पक्का मुसलमान बना, हम सब को नमाजी बना, हम सब को वक्त पर नमाज अदा करने वाला बना, हम सब के अहले वयाल को वक्त पर नमाज अदा करने वाला बना, हम सब को नमाज की ताकीद करने वाला बना, हम सब के अंदर जो खामियां मौजूद हैं अल्लाह कोताहियों को तू अपनी रहमत से माफ़ फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे दर्जात को बुलंद फरमा, हमारे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा, जिनके वालिदैन जिंदा हैं उनकी उम्रों को दराज फरमा। ऐ अल्लाह, तू हमारे कारोबार में बरकत अता फरमा, ऐ अल्लाह, तू हमारे दीनी मामलों में बरकत अता फरमा, ऐ अल्लाह, हमारे बच्चे बच्चे को, हमारे तमाम मुसलमान भाइयों को तू दाई इस्लाम का काम करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, दुनिया तक इस्लाम के पैगाम को आम करना हमारे लिए आसान फरमा। ऐ अल्लाह, तू हमारी सफ़ों में इत्तेहाद और इत्तेफाक को पैदा फरमा। ऐ अल्लाह, तू हमसे इंतशार को दूर फरमा। ऐ अल्लाह, भावी उम्मत और भाईचारगी पैदा फरमा। ऐ अल्लाह, हर किस्म के झगड़ों से, इंतशार से हम सबको महफूज फरमा।
ऐ अल्लाह उम्मत और भाई साथी का एक नमूना बना। ऐ अल्लाह तू हमारे तमाम मसाइल को हल फरमा। ऐ अल्लाह तू हमारे तमाम इख्तलाफात को खत्म फरमा। ऐ अल्लाह तू हम सबको एक शीशा पिलाही की दीवार की मानिंद बना दे। ऐ अल्लाह तू हम सबको उन्होंने उलाए मुसलमानों जैसी मोहब्बत अदा फरमा। ऐ अल्लाह हम सब में सहाबाए कराम जैसी मोहब्बत पैदा फरमा। ऐ अल्लाह हम सब में इंसान और कुर्बानी का जज्बा पैदा फरमा। ऐ अल्लाह हम सब के अगले पिछले तमाम गुनाहों को माफ फरमा और हम तमाम को इसी तरह अपनी जन्नत में जगह जमा फरमा जिस तरह तूने तेरी इबादत के लिए इस मस्जिद में जमा फरमाया है। आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अल मजीद व नफाना व इय्याकुम बि आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله بلقب بشير ونصيرا اما بعد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عباد الله يرحمكم الله ان الله يامركم بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم فليدعو يستجب لكم ولذكر الله تعالى الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا